गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। मॉर्निंग सर। ओके सो वी वर डूइंग प्रॉब्लम नंबर 93। आई जस्ट रिपीट प्रॉब्लम। देयर इज अ टॉर्क ऑफ 400 न्यूटन मीटर एक्टिंग ऑन अ बॉडी ऑफ मास 40 केजी। ऑलराइट, where to find the moment of inertia if angular acceleration is 20 radians per second square, and also find what is k means? K ka matlab kya hai Om Mistry? Radius of direction. That's lovely answer. We apply torque equal to I alpha. Torque hai 400, I pata nahi hai. Alpha hai 20, so I ka answer hai 20. Also, I equal to mk square, so k will be root of I upon M. I is 20, M is 40. 1 by root 2. 1 by root 2 is nothing but 1 by root 2 into root 2 by root 2. That is root 2 by 2. Root 2 ki value kya hoti hai, bachche log? 1.47 divided by 2. So that is equal to 0.707 meter. Ye lo, calculation bhi ekdam aram se kar diya, without using any much difficult. 1 upon root 2 ka value yaad rakho is 0.7, not 7. I hope that's clear to everyone. लॉक करने का बता देना, मेरे ख्याल से सब आ गए हैं आज। कौन इन कुरेशी, आर यू देयर? कौन है? कौन इन देयर और नॉट? आई थिंक नहीं आई है। 10-4 को लॉक करवा देना मीटिंग। ओके, इसके बाद अगला प्रॉब्लम है, वी विल डू 93 के बाद है 105, प्रॉब्लम 105 ऑन पेज 31। रेड बाय आसिफ। इफ द रेडियस ऑफ सॉलिड स्फीयर इज डबल बाय कीपिंग इट्स मास कांस्टेंट, कंपेयर द मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट एनी डायमीटर। टेन फोर हो गया ना। आई थिंक सीज कल मैंने बात की उससे पर्सनली कि यू मस्ट कम मोर सिक्योरिटी लॉक मीटिंग, उसको पढ़ना ही नहीं है ऐसा लगता है। मीटिंग लॉक, ओके लेट अस सी दिस प्रॉब्लम। आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन, आई एम गोइंग टू आस्क, इसलिए बी केयरफुल। देखो 105, if the radius of sphere, solid sphere is doubled by keeping its mass constant, radius of SS, yani solid sphere is double, the, okay, R2 equal to 2R1 likh dete, simple na, R2 equal to 2R1, keeping its mass constant, mass equal to constant, alright, mass equal to constant, compare the moment of inertia about any diameter, I1 by I2. देखो एक सॉलिड स्फीयर का, ऑलराइट, उसका रेडियस से मोमेंट ऑफ इनर्शिया I1 था, रेडियस R थी, उसको बड़ा कर दिया, बट मास सेम, मास इज सेम, रेडियस उसका कर दिया 2R, ऑलराइट, I2 मोमेंट ऑफ इनर्शिया नया, दे वांट I1 by I2, दे वांट टू कंपैरिजन Compare the moment of inertia of first sphere to the second sphere. That is what is the problem. Okay, I would like to ask. Conan, are you there? मेरे को Conan दिखाई दे रही है ऐसे लग रहा है। Yes, I am there. I'm just working. You just what? Hello, I can't see you. Your video. Where is your video?
Conan? You're not on video. Conan Qureshi? Come live yes, on the screen. Time waste mat karo, mereko lecture lena hai aage. मेरे को दिख नहीं रही है ओके इसका आंसर दो उष्णा तुम बताओ प्रॉब्लम क्या है सर देयर इज अ सॉलिड स्फीयर और उसका जो रेडियस है इट इज डबल्ड और मास कांस्टेंट है वी हैव टू कंपेयर मोमेंट ऑफ इनर्शिया दैट्स राइट वेरी गुड आंसर व्हाट इज द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ अ सॉलिड स्फीयर आलोक गुप्ता व्हाट इज द फार्मूला फॉर मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ अ सॉलिड स्फीयर आलोक गुप्ता फार्मूला बोल नहीं आता है तो बोल नहीं याद आ रहा है नहीं आ रहा कितना टाइम लगाते हो यार And since mass is constant, anybody can tell me next step क्या लिखूं मैं? Therefore, I proportional to क्या लिखूं? Anyone of you? Sir, R square. R square because 2/5 तो constant है, 2/5 constant है, mass constant है. Therefore, I1/I2 equal to R1/R2 का whole square. But R2 is 2 times R1. So 1/2 का स्क्वायर इज 1/4 सो आंसर इज 1/4 सो सिंपल प्रॉब्लम विल डू 107 बिटा दो इसको Calculate the moment of inertia of a solid sphere of mass 10 kilograms and radius 0.5 meter rotating about an axis passing through a point at a distance of 0.4 meter from the center of the sphere. प्रॉब्लम्स ऐसा पूछे एक तो सॉलिड स्फीयर का एक कौन था सॉलिड स्फीयर उसकी मास दी हुई है मास कितना दिया है मास दिया है 10 किलो और रेडियस दिया है 0.5 मीटर ओके थ्रू अ पॉइंट वी हैव टू फाइंड मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट एन एक्सिस एट 0.4 मीटर फ्रॉम द सेंटर ये सपोज ये एक्सिस फ्रॉम द सेंटर All right, this is let us say IC. All right, we want to find our radius kitna hai iska 0.4. Sir. Haan, yeah. Conan is saying ki uska net is not stable. If she's turning on a video, she cannot unmute herself. Arey, jhoota hai, sir. I don't believe this. Aisa sab hota hai kya? Turning on the video to mere chala jata hai. Usko sona hai actually. Usko lecture chalu rakke so jana hai, jisse wo dikhai nahi de.
I am really surprised. क्या कर रही है ऐसे सब लोग चालू कर रही है एक बार मैं उसको अलाउ करूंगा ना कि ओके नेट स्टेबल नहीं है सब चालू हो जाएंगे सर मेरा नेट स्टेबल नहीं है कोलन के जैसे तो जरा सर आपको तो पता है कोलन के साथ क्या हुआ था ओके देखो वी डिफाइन अब द प्रॉब्लम आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन आई एम गोइंग टू आस्क देखो वी वांट देयर इज अ सॉलिड स्फीयर हुज मास इज 10 kg whose radius is 0.5 meter. We have to find moment of inertia about an axis which is at a distance of 0.4 meter from the axis through the center or 0.4 meter from the center. So, yeah, hamara problem hai. This is icing. We have to find I. All right? So, anybody can tell me the problem kya hai? Mujhe Vaishnavi problem batao. Sir, there is a solid sphere whose diameter is 10 kg, radius is 0.5 meter, and the rotate 0.5 meter, and the rotation of its axis means the rotation of its axis passing through a point at distance of 0.4 meter from the center of the sphere. That is right. अच्छा उसने उसको बोलो आई विल टेक टेक हर ओनली ऑन कंडीशन ही हैज टू कीप हर वीडियो ऑन अगर वो तैयार है तो लेता हूं मैं वापस उसको उसको बताओ जरा ओके सर देखो नाउ एनीबॉडी कैन टेल मी व्हिच थ्योरम स्ट्राइक्स टू योर माइंड आपको कौन सा थ्योरम लगता है कि वी शुड ट्राई सर पैरेलल द पैरेलल एक्सिस लाइक बाय पैरेलल एक्सिस थ्योरम Parallel axis theorem का equation क्या था उसका? उसका what was the equation to parallel axis theorem? उसका शेख बोल main equation क्या था? हे भगवान जीतू main equation क्या था? I is equal to IC plus MH square. अरे तुम पढ़ के गलत बोल रही हो ये मैंने लिखाया था IO equal to IC plus MR square ऐसा लिखाया था तुमने सॉल्यूशन में सर कॉनन विल कीप अ वीडियो ऑन हाँ विल कीप अ वीडियो ऑन टेक करें ओके आई एम अनलॉकिंग द मीटिंग ओके टेलर I have unlocked. Okay. IO equal to IC plus MR square. IC. IC ka matlab kya likhu? MR square by 2. Am I right? IC. Yes, sir. Koi bola? Jitu, it is wrong. It is no, sir. Jitu, it's wrong. Anybody can tell me correct answer? It's a solid sphere. Sir, MR square. That's very bad answer. It is solid sphere. The 2/5 mr square. अभी तो problem क्या है इसके पहले 2/5 mr square. What is small r means? Anybody remembers? Small r in this equation is what is small r? Small r मतलब क्या होता है? Radius distance. Or what? The distance between the points. Distance between the two parallel axes is 0.4. तो यहाँ पे बस substitute कर दो 2/5. Into thus into 0.5 का square 0.25 plus thus into 0.4 का square इसको जब आप simplify करेंगे तो answer आएगा 2.6 kg meter square बहुत आसान है 111 बहुत इजी वाला है इजी
ओके कौन बताएगा, कौन रीड करेगा? आसिफ तुम ही रीड करो. Uniform solid sphere has radius 0.2 meter and density 8 × 10⁻³ kg/m³. Find the moment of inertia about the tangent to its surface. If you find the moment of inertia about the tangent to the surface, IT, pi. Okay, पता नहीं प्रॉब्लम सॉलिड स्फीयर पे ही चल रहे हैं तो ठीक है कोई बात नहीं. सॉलिड स्फीयर का एक प्रॉब्लम है लेकिन इस बार टेंजेंट को पूछा है लोगों ने. किसको पूछा है? टेंजेंट. तो दिस लाल एक्सिस विल शिफ्ट, लाल एक्सिस विल बिकम टेंजेंट टू द एक्सिस. ये टेंजेंट है लेकिन इस बार डेंसिटी दिया है. बोलो कैसे करूं, हाउ टू डू? टेंजेंट देखो आईसी के बदले देखो प्रॉब्लम बताता हूं. प्रॉब्लम ऐसे एक सॉलिड स्फीयर है, उसका रेडियस दिया है, डेंसिटी दिया है, पाई का वैल्यू दिया है. वी टू फाइंड मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ दिस सॉलिड स्फीयर अबाउट टेंजेंट. दैट इज व्हाट इज द प्रॉब्लम. ये प्रॉब्लम मुझे बताएगा भार्गेश. प्रॉब्लम क्या है? अच्छा, एक सॉलिड स्फीयर है, उसका रेडियस दिया है, डेंसिटी दिया है और पाई का वैल्यू दिया है. हमें तो टेंजेंट का एक्सिस का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है. दैट्स वेरी गुड. वी अप्लाई द फार्मूला I इक्वल टू IC प्लस MR स्क्वायर. मुझे जीतू व्हाट इज MI ऑफ अ सॉलिड स्फीयर अबाउट एक्सिस पासिंग थ्रू सेंटर? MR स्क्वायर या MR स्क्वायर बाय 2? जीतू MR स्क्वायर. MR स्क्वायर. हे भगवान, हे भगवान, हे भगवान. जी तो कभी सुधरोगे तुम, कभी सुधरोगे. अस्का तुम बताओ. एमआर स्क्वायर बाय टू. अस्का नहीं, अस्का अस्का की आवाज नहीं. नहीं सर, मैं तो जीतू था. अच्छा अस्का. ओ अस्का, अस्का वीडियो क्या है? Am I of a solid sphere? My God, सब नशे में धुत लगते हैं एकदम. That two upon five. Five. Sir, five. Nee, sir, M-R seven. Sir, sir, seven up by five. 2.5 M-R square. Plus M into what is the distance between these two parallel axes? Is nothing but radius, center to tangent. So that is equal to 7/5 MR square. मैं क्वेश्चन ये पूछ रहा हूँ. आईसी का आंसर, ये आईसी का आंसर 7/MR² इज रॉन्ग. 7/5 आईसी का आंसर इज 2/5. अरे जीतू, पांच बार क्लास के बीच में बोल MI of a solid sphere is 2/5 MR², पांच बार बोल, जल्दी बोल. सर आईसी इक्वल टू 2/5 MR² नहीं नहीं, अच्छा MI of a solid sphere ऐसा बोल. MI of a solid sphere is 2/5 MR² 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 MI of a solid sphere is 2/5 MR². मुझे एक बात बता, पहले इसके पहले भी मैंने बोला सॉलिड स्फीयर का क्या है, तो वो MR² बाई 2 के बीच में झूल रहा है. उसके बाद वापस पूछ रहा हूँ MI of a solid sphere क्या है, वापस MR² और MR² बाई 2 के बीच में झूल रहा है. What are you doing? जीतू, so 7/5. अच्छा मास नहीं दिया, डेंसिटी दिया. अरे भाई ये नहीं, व्हाट शुड आई डू? डेंसिटी का मास के साथ कोई रिलेशन है क्या? डेंसिटी इक्वल टू व्हाट अपॉन व्हाट? सर मास अपॉन वॉल्यूम. सो सर मास इज इक्वल्स टू वॉल्यूम इनटू डेंसिटी. दैट्स राइट. 7/5 मास इज इक्वल टू डेंसिटी इनटू वॉल्यूम इनटू आर स्क्वायर. ओके कॉलिन, कॉलिन कुरैशी. Colin Qureshi? Yes, sir. What is the MI of a solid sphere? MR square. MR square. 1/2. Hey, Jitu.
Jitu, what is MI of a solid sphere? MI of a solid sphere is 2/5 MR square. अभी पांच बार बोल रहा है, सो भी कौन सुन नहीं रही हो तुम? ये पांच बार बोला है सबके बीच में. And what is the volume of a sphere? I would like to ask Marj, what is the formula for volume of a sphere? So 4/3 πr square. No, pi r cube. 4/3 pi r cube volume. Not 4/3 pi r square. 4/3 pi r cube. बस इसके अंदर सब एक बार क्या इसको 728 5 × 15 रो पाई आर रेस टू 5 बस इसके अंदर वैल्यू सब्स्टिट्यूट करनी है हमको. 28/15 रो की वैल्यू है 8000 यानी 8 × 10^3 ऑलराइट. रो पाई की वैल्यू एक्चुअली मैं है ना 22/7 लेना पसंद करूंगा. क्यों बोले मैं 728 लेकिन ये लोग ने पता नहीं 3.142 क्योंकि 22/7 लिखने से 7 × 4 = 28 इजी हो जाता है. बट सिंस दे हैव रिटन आर रेस टू 5 0.2 आई राइट 0.2 as 2 × 10^-1. व्हाट इज 2^5? 2^5 इज 32 एंड 10^-1 इज 10^-5. कितना आसान सा हो गया. मैं इसकी सब्स्टिट्यूशन एक बार बताता हूँ आपको और जब कैलकुलेट करेंगे इसका आंसर आएगा 15.02. ध्यान रखो ना यार. ओके ये हो गया आंसर प्रॉब्लम नंबर. मुझे ऐसा लग रहा है तुम लोग को इंटरेस्ट ही नहीं. किससे को इंटरेस्ट नहीं आ रहा है क्या? मतलब दो चार स्टूडेंट लोग आंसर देते हैं वही देते हैं और जीतू तुम भी बिगड़ गए हो ऐसा लग रहा है. तो एकदम बिगड़ गए हो तुम. कुछ लोग सोना चाहते हैं, वीडियो ऑन नहीं करना चाहते. बस सोना है हमको सर, सोना है प्लीज सोने दो. वीडियो चालू करते ही हमारा नेट खत्म हो जाता है सर. क्या क्या बहाने क्या चल रहा है. ओके लेट अस डू नंबर 114 विल बी रेड बाय हुसैन दागीनावाला. यस सर बोल. अ फ्लाईव्हील तुम्हारी बुक में क्या है? मेरे बुक में 114 अ फ्लाईव्हील इन द फॉर्म ऑफ अ डिस्क इज रोटेटिंग अबाउट एन एक्सिस. ऐसा है. इट्स लाइक एनर्जी ऑफ 1000 जूल. हां नहीं नहीं लूजेस 100 जूल. ये नहीं है प्रॉब्लम. फ्लाईव्हील मेरे में यूज टू प्रिपेयर 124 सर. Asif, in your book it is there, a flywheel in the form of a disc, 114? No, I have. So I have, but it's on a question 124. Chalo, read karo, Asif, jisko bhi mila, please read. Afif, read karo, mil gaya to. Sir, a flywheel used to prepare earthenware pots is set to is set into rotation. No. A flywheel in the form of... read karo. Sir, can I? A flywheel in the form of disc is rotating about an axis passing through its center and perpendicular to its plane. Loses 100 joules of energy when slowing down. Question number. I have target. I don't have sir solution. अरे same book है भाई ये. और तुम्हारे अंदर 114 है.
Yes, sir. चलो रीड तो करो बाद में ये लोग तो देख लेंगे रीड करो. When slowing down from 60 RPM to 30 RPM, find its moment of inertia about the same axis and change in its angular momentum. Moment of inertia and change in angular momentum. Delta means change. L yani angular momentum. Main problem batata hu. Problem batata hu. Dhyan se suno. I am going to ask. There is a disc. Rotate kare disc kya hai? फुल मतलब नॉट रिंग डिस्क. और वो क्या है पहले 60 आरपीएम की स्पीड थी उसकी इनिशियली और फिर घट गई घटते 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 कितने हो गई 30 आरपीएम. अभी स्पीड घटेगी तो ऑब्वियसली देयर विल बी लॉस ऑफ एनर्जी तो उसने 100 जूल ऑफ एनर्जी लूज कर दी. उन्होंने मुझे अगर ये डेटा है तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना रहा होगा फ्लाईव्हील का यानी कि डिस्क का. और व्हाट विल बी चेंज इन इट्स एंगुलर मोमेंटम. व्हाट विल बी चेंज इन इट्स एंगुलर मोमेंटम. मुझे मूर्तजा प्रॉब्लम बता Murtaja. So there was a disc which was rotating first on 60 RPM. Then it slowed. So its speed got 30 RPM. So they have and it lost 100 joules. So they have asked what is the moment of inertia of the disc and what will be the delta. डेल्टा है ना चेंज इन एंगुलर मोमेंटम. चेंज इन एंगुलर मोमेंटम दैट्स अ गुड आंसर. ओके अंडरस्टैंड. मुझे एक बात बताओ लॉस होता है सपोज आपकी जेब में इनिशियली 50 रुपया M1 is 50 बाद में आपके पास हो गए 20 रुपया. तो अगर मैं बोलूं आपने 30 रुपया लूज किया तो व्हाट विल राइट. और suppose M1, M2, initial money was M1, final money was M2, and if I say loss of money is 30 rupees, so what is 30 rupees? What minus what? M1 minus M2 or M2 minus M1? Initial minus final, jo loss hua wo. So yahan pe likho, we are giving loss of energy. So we write even initial energy minus final energy equal to 100 joule. Ye humko diya hua hai. 100 लिखेंगे तो भी चलेगा. N1 डेस्क तो कैन यू टेल मी व्हाट इज N1? 60/60 दैट इज 1 RPS. व्हाट इज ओमेगा 1? 2π N1 यानी कि 2π रेडियन पर सेकंड. एंड व्हाट इज M2? ओमेगा. व्हाट इज N2? N2 विल बी N2 डैश अपॉन 60 यानी कि 30 या 60 क्यों कर रहा हूं एनीबॉडी कैन टेल मी. Because from minute to second. That's lovely answer. Bahut acha answer. And what is omega 2? 2π N2 yani ke pi radian per second. Okay, ab hai na initial. Since E1 minus E2 equal to 100. Are Jitu. Oh Jitu. काइनेटिक एनर्जी ऑफ रोटेशन का क्या है फॉर्मूला. इट इज आई ओमेगा और हाफ एम वी स्क्वायर. सर हाफ पे एम रोटेशन 1/2 एम वी स्क्वायर हाफ एम वी स्क्वायर हाफ एम वी स्क्वायर. ओके आई वुड लाइक टू आस्क मार्ज व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर काइनेटिक एनर्जी ऑफ रोटेशन. सर हाफ आई ओमेगा स्क्वायर. दैट्स द आंसर. दैट्स द आंसर. जीतो जीतो तुम बहुत परेशान कर रहे हो आजकल. रोटेशन का हाफ आई ओमेगा 1 स्क्वायर माइनस हाफ आई ओमेगा 2 स्क्वायर इक्वल टू 100. देयरफॉर आई बाय 2 इक्वल टू 100. देयरफॉर आई और 2 को यहां ले जाऊंगा तो इधर 2 को मैं 200 लिख देता हूं. ओमेगा 2 यानी कितना 2π. 2π का स्क्वायर 4π स्क्वायर. ओमेगा 1 पाई तो पाई स्क्वायर
and therefore I equal to 200 upon 3 pi square. And that is nothing but equal to I equal to 300. Is the answer 6.753. इसके बाद पूछा चेंज इन एंगुलर मोमेंटम अरे जीतू व्हाट इज फॉर्मूला फॉर काइनेटिक एनर्जी ऑफ रोटेशन सो 1/2 I ओमेगा स्क्वायर तो फिर अभी तुम्हारे पीछे ही पढ़ना पड़ेगा सर फॉर्मूले के लिए दैट्स आई डोंट लाइक अच्छा एंगुलर मोमेंटम कैसे डेल्टा एल यानी एल वन माइनस एल टू ये हमें पूछा गया क्योंकि इनिशियल एंगुलर मोमेंटम ज्यादा होगा क्योंकि इनिशियल वेलोसिटी भी ज्यादा थी तो एल वन क्या होगा आई ओमेगा वन एल टू क्या होगा आई ओमेगा टू अच्छा एनी बड़ी हो गिल टेन के अभी लेट मी आस्क दिस टू विधि भट्ट विधि आर यू देयर विधि भट्ट मुझे बताना व्हाट इज द फॉर्मूला व्हाट इज द यूनिट ऑफ एंगुलर मोमेंटम एकदम खतरनाक क्वेश्चन पूछा मैंने विधि भट्ट विधि भट्ट ओके हुसैन हुसैन Yes, sir. What is unit of angular momentum? The kg per meter square. That's very wrong answer. Very wrong answer. Okay. So kg meter square per second. That's right. So many kg meter square per second. ऑडियो म्यूट कर नॉइज इज कमिंग हाँ यस ओके इसके बाद 111 के बाद लाइक टू 114 नहीं 114 हो गया 114 के बाद 118 118 अच्छा इसका सबका नंबर बदल रहा है यार बिल्कुल समझ नहीं आ रहा है 118 विल बी रेड बाय सेम रितिका रितिका यस सर पढ़ो 118 टॉर्क्यू ऑफ इक्वल मैग्नीट्यूड आर अप्लाइड टू अ हॉलो सिलेंडर एंड अ सॉलिड स्फीयर बोथ हैविंग द सेम मास एंड रेडियस द सिलेंडर इज फ्री टू रोटेट अबाउट इट्स स्टैंडर्ड एक्सिस ऑफ सिमेट्री एंड द स्फीयर इज फ्री टू रोटेट अबाउट एन एक्सिस पासिंग थ्रू इट्स सेंटर विच ऑफ द टू विल acquire a great angular speed after a given time. Okay. एक hollow cylinder का एक solid sphere दोनों का mass and radius are equal. Okay. The cylinder is free to rotate about the center. Okay. And the sphere is free to rotate about the which of the two will acquire a greater angular speed after a given time. Whose angular speed will be more? Okay.
टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है सर? आई अल्फा टॉर्क इक्वल टू आई अल्फा, बट दे आर सेइंग, आप पहले प्रॉब्लम बता, एक हॉलो सिलेंडर था और एक सॉलिड स्फीयर था, ये अपना ओन एक्सिस पे अमाउंट इस एक्सिस इज रोटेटिंग स्टैंडर्ड एक्सिस और ये अबाउट सेंटर यानी डायमीटर, दोनों का मास एंड डेंसिटी एग्जैक्टली सेम। बोलते हैं कि हु कैन रोटेट फास्टर आफ्टर सर्टेन टाइम, अगर सेम टॉर्क अप्लाई करें, अगर इसके ऊपर भी ये और ये सेम अप्लाई करें तो कौन ज्यादा टाइम तक रोटेट करेगा और क्यों, दैट इज व्हाट इज द प्रॉब्लम। मुझे बताओ कैसे इसको मैं बोल देता हूँ हॉलो सिलेंडर और इसको बोलता हूँ सॉलिड स्फीयर, प्रॉब्लम मुझे बताएगा आपकी प्रॉब्लम बता। There's one hollow cylinder and solid sphere which are rotating through its axis, and it is asked which one will have more angular speed. हाँ, लेकिन एक important चीज जो भूल गए तुम वो है when same torque is applied on them, torque यानी same type of rotation is given, same ऐसे है ना, अपन ऐसे torque apply rotate कराने के ऐसे करते हैं drrr तो rotate होता है, तो दोनों के ऊपर same torque apply तो स्पीड विल बी फास्टर। तो कैसे आई ऑफ हॉलो सिलेंडर अल्फा ऑफ हॉलो सिलेंडर इक्वल टू आई ऑफ सॉलिड सिलेंडर अल्फा ऑफ सॉलिड सिलेंडर, बिकॉज टॉर्क इक्वल टू आई अल्फा, टॉर्क इक्वल टू आई अल्फा। आई ऑफ हॉलो सिलेंडर क्या होता है हुसैन दागिना? यस सर। आई ऑफ हॉलो सिलेंडर क्या होता है फॉर्मूला? हॉलो सिलेंडर That's right. That is the answer I want. Very good. Alpha of hollow cylinder. I of solid sphere. क्या होता है कौन कुरेशी? कौन कुरेशी? Yes sir. I of solid sphere. I of solid sphere. 2 mR, 2.5 mR² सुबह से शाम तक तुमको रटाएं तब जाके तुमको याद हो जाएगा। mR² is same, so it is getting cancelled, and therefore alpha of solid sphere is 5/2 alpha of hollow cylinder. Therefore alpha of solid cylinder is 2.5 times alpha of hollow cylinder. Therefore angular speed of solid cylinder will be greater than angular speed of, क्योंकि इससे बड़ा है, therefore sphere will acquire greater angular acceleration।